अगर आपको क्रीपी बग्स पसंद नहीं है लेकिन फिर भी कूल फैक्ट्स जानना चाहते हो तो रुक जाओ। ब्लू डेथ फेनिंग बीटल के बारे में सुनो। इस छोटे से बंदे के पास एक यूनिक डिफेंस मैकेनिज्म है। जब इसे खतरा होता है तो ये मरा हुआ होने का नाटक करता है ताकि प्रेडेटर्स से बच सके। ये साउथ वेस्टर्न यूएस के डेजर्ट्स में पाया जाता है। ये सुपर रेजिलिएंट है और एक्सट्रीम कंडीशंस में भी सरवाइव कर सकता है। बिल्कुल कूल कस्टमर। तो अगली बार जब आप डेजर्ट में जाओ तो इस अमेजिंग बीटल पर नजर रखना। नेचर बहुत फैसिनेटिंग है ना?